तो फ्रेंड्स, हम लोग आज बात करेंगे कि कॉल की क्वालिटी को कैसे दुरुस्त करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप अपने स्मार्टफोन में वॉइस कॉल की संबंधित दिक्कत का सामना कर रहे हैं, तो जानते हैं कि आज कैसे उसको हम सुधार सकते हैं और उसको बेहतर बना सकते हैं। हर फ़ोन अपने बेस्ट क्वालिटी के होड़ में अव्वल आना चाहता है, पर एक चीज़ जो अभी भी सही नहीं है वो है ऑडियो कॉल की औसत क्वालिटी। आज हम आपको कुछ ऐसे ट्रिक बताएंगे जिससे आपकी कॉल की क्वालिटी को काफ़ी हद तक आप सुधार सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक जनरल बात कर लेता हूँ कि सबसे पहले तो आप सुनिश्चित करें कि आपके फ़ोन के माइक्रोफ़ोन, ईयरफ़ोन और स्पीकर में कोई रुकावट नहीं आ रही हो। हो सकता है कि आप बात करते वक्त इनमें से किसी पर अपना हाथ रख देते हों, इसलिए आपको ठीक से सुनाई ना देता हो। आप अपने फ़ोन को अलग से पकड़ कर बात करने की कोशिश करें, शायद आपको फ़र्क महसूस हो। यानी फ़ोन को आप किसी और तरीके से पकड़ कर ही क्वालिटी को महसूस कर सकते हैं। ये भी हो सकता है कि आपके फ़ोन का कवर स्पीकर को ब्लॉक कर रहा हो और इसकी वजह से भी आपकी कॉल क्वालिटी ख़राब हो रही हो। आप एक मुलायम ब्रसल वाला टूथब्रश से उसे हल्के से स्पीकर में धूल को साफ़ कर सकते हैं, इससे ही मदद मिल सकती है। ये तो जनरल बात। लेकिन अब मैं दूसरा पॉइंट आपको बता रहा हूँ, ये बहुत ख़ास बात है। हाई क्वालिटी के कॉलिंग को टर्न ऑन करें। यह एक बहुत ख़ास बात है जो आज बहुत सी बड़ी नेटवर्क कंपनियां एचडी वॉइस की सुविधा दे रही हैं। इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाकर एडवांस कॉलिंग के विकल्प को चुनना होगा। इसके लिए यहाँ पर मैं जो इमेज दिखा रहा हूँ, इस इमेज के ज़रिए भी आप समझ सकते हैं और इसके स्क्रीनशॉट कर इसको गौर से देखकर आप इस विकल्प को ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा मैं तीसरी बात आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप किसी ऐसे जगह पर हैं जहाँ नेटवर्क की परेशानी है पर वाईफाई की अच्छी कनेक्टिविटी है, तो आप वाईफाई के ज़रिए कॉल करने की कोशिश कर सकते हैं। आप नेटवर्क सेटिंग्स में या फिर फ़ोन डायलर सेटिंग में जाकर वाईफाई कॉल्स को चुन सकते हैं। वाईफाई कॉल्स एक बहुत ख़ास सुविधा है जिसके बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो इसकी मज़ीद जानकारी आप इंटरनेट से ले सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं वाईफाई कॉल को कैसे ऑन करता है इसको मैं दिखा रहा हूँ अपने फ़ोटो पर। ये वीडियो में आप देख सकते हैं जो फ़ोटो, इससे इस तरह से भी आप इसको वाईफाई कॉलिंग को ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके फ़ोन में वाईफाई कॉलिंग का विकल्प नहीं है तो आप उन ऐप्स की मदद ले सकते हैं जो इंटरनेट के ज़रिए कॉल करने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। इनमें से तो ज़्यादातर ऐप्स फ्री डाउनलोडिंग ऐप्स ही हैं। तो अगर आपको ये वीडियो आज की पसंद आई हो तो आप लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमारा बहुत बड़ा मदद हो सकता है। और इसके अलावा अगर आपको कोई परेशानी हो, कोई बात आपसे पूछनी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं इसके बारे में और आपको बातें बता सकता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। शुक्रिया।